नमस्कार भाई साहब। नमस्ते, अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल आवर मेंबर्स एंड मैनेजिंग कमिटी पास्ट प्रेसिडेंट हु हैव जॉइंड द वेबिनार टुडे एंड मोस्टली आवर चीफ गेस्ट श्री अर्जुन राम मेघवाल, यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर हेवी इंडस्ट्रीज पब्लिक एंटरप्राइजेस एंड पार्लियामेंट्री अफेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। थैंक यू सर फॉर एक्सेप्टिंग आवर इन्विटेशन। And may I request our President, Mr. Karunendra Jasti, to please welcome and deliver the welcome address. Thank you, Kathy. And on behalf of the Federation of Telangana Chamber of Commerce and Industry and the Federation of Andhra Pradesh Chamber of Commerce and Industry, I, Karunendra Jasti, take pleasure in welcoming you for this afternoon's session on Atmanirbhar package opportunities for industry. Sir, I wish to welcome our Honorable Minister Sri Arjun Ram Meghwal, Union Minister of State for Heavy Industries and Public Enterprise and Parliamentary Affairs, Government of India. Sir, we are a 103-year-old organization. We are in the and an apex chamber in both Telangana and Andhra Pradesh, and have been representing and the forefront of addressing the various challenges faced by the industry and bridging the gap between the industry, the government, and the academia. The Federation has worked relentlessly to address the challenges and the difficulties faced by the industry and business due to this pandemic of COVID-19, interacting with the state and union ministers to highlight the issues. And sir, we thank you for being giving us an opportunity to interact with you today. Welcome, sir. I would like to inform you, sir, that we have submitted a number of memorandums and suggestions and to the government or union government as well as the state governments. And we are very glad to say some of them have been taken into account and have been implemented by the governments, either it be the union or the state government. And we did have a lot of interactions on various issues and interacted with Sri Nitin Gadkari ji, Sri G. Kishan Reddy ji, Sri Anurag Thakur ji, and of course various other ministers from the state of Telangana and Andhra Pradesh also. Sir, as you know, as we all know, that Atmanirbhar package was introduced to make our country strong and self-reliant over the challenging times through this COVID-19 period. The package has provided major measures to all sectors to sail through the crisis created by the pandemic. On behalf of the federations, I am very thankful for the relief package provided, more particularly to the MSMEs. In concise, the package provide relief measures to boost small industries, MSMEs, new MSME definition, liquidity for shadow banks, lightening up of the discounts, relief to contractors, breather for the real estate, the salaried class, and the sections of the poor, etc. So,
In view of this, I would like to mention some points that could complement the relief measures announced by the government in the Atmanirbhar package. The pricing factor that made the products uncompetitive with respect to the foreign players should be identified and corrected, sir. And we are looking at a very self-reliant India and Make in India policy, for which we need definitely a greater support than what we are getting now to counter the price and the price advantages or the volume advantages our competing countries have around the world. So this is a very crucial thing, sir, and we have questions on that and some suggestions that we have, and some of them will be posted during this session as it progresses. And we'll also send you an email with all these requests that we have for your ministry. Yeah, and it will be our real great pleasure if you can look into those and solve some of them, which will help the industry to grow forward and, of course, the country in unison. We are thankful that the Indian government and industry has been reacting very proactively in this manner, sir, and in close coordination with each other. And we look forward that the stimulus package will bring prosperity and enhance our production and productivity to our growth during these difficult times, at least come back to its normal self faster than what is otherwise thought so. The government is focusing on disinvestment in the public enterprise to fill the revenue gap in the budget, the unforeseen and the gap that has come due to this COVID-19. In both the central and the state governments, and it has derailed all their budgetary plans and allocations for this year of 2020 to 2021. In this scenario, how the government pursuing to mobilize revenues and bring the economic activities back on track, sir, is something which we would like to hear from you. And sir, one request, like, as a large industry, heading an industry for the heavy industries and the PSUs, which, sir, I believe account for a huge payments that are there that are to be made to the MSMEs across the country. And if these payments, I mean, as for the packages, it has been told that they will be done in 45 days. But we are really not sure on how much has happened on that front, sir. If we can really look into that and release those funds, which are due to the members legally, that will really help in increasing the liquidity of the industry and help them sail through to some extent in these tough times. We thank you very much for being here again, sir. Now I request Sri Narendra Surana, past president of our federation, sir, to introduce the honorable minister. Thank you. Good evening, sir. Arjun Meghwal ji, honorable minister for honorable minister for heavy industries and public enterprise and parliamentary affairs. I am really thankful to Suresh ji Jain of BVP for having introduced us to you, and you are agreeing to talk to our members. It is indeed a pleasure to introduce the Honorable Minister for Arjun Ram Meghwal ji. Honorable Minister, Sri Meghwal ji started his life journey as a weaver to an IAS officer to a minister now. He's a social worker, farmer, educationalist, and by profession now turned into a politician from Rajasthan, from Bikaner district, from where I also belong. Sri Arjun Meghwal ji is born in a middle class family from Kisme Dasar village in Bikaner, and has a master's degree in arts and pursued MBA from Philippines University before coming back to India. During 1982, he joined Rajasthan Administrative Service and later on promoted Rajasthan Administrative Services and held posts like Deputy Secretary, Technical Education, Special Secretary, Higher Education, and Additional Commissioner, Commercial Taxes, and Managing Director, Rajasthan Laghu Udyog Nigam. In the year 2009,
Shri Meghwalji had joined the Bharatiya Janata Party and contested elections from Bikaner constituency, from where he won for the first time in 2009. Meghwalji worked very hard for the development of his constituency during his first term, and in continuation of his hard work, the people of the constituency elected him for the second term in 2014. During his second term as MP, Meghwalji was nominated as chairman of House Committee Lok Sabha and Chief Whip of Bharatiya Janata Party in Lok Sabha. On 5th July 2016, Sri Arjun Ram Meghwalji took oath as a Minister of State in the Union Council of Ministers as Finance and Corporate Affairs Minister. And later on, he was assigned the responsibility as Minister of State for Parliamentary Affairs, Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation. In the general election of 2019, the people of Bikaner reposed faith consecutively for the third time to represent them in the lower house of parliament. Sri Meghwalji has significant role in the Lok Sabha floor management for passing key historic legislations of the Modi government. Before I request him to talk, I would like to just share a concern which many industrialists are having for the past 10 days with concern with our neighbors, especially China. So the general concern, look into some kind of taxation on imports from China as a general, so that industry in India can thrive, and it would become a discouragement for many businessmen to import items which can be made in India, maybe at a slightly higher cost. So that would help a lot in giving a kind of a economic blow also to our neighbor. With these words, I request Sri Arjun Ram Meghwalji to kindly talk to our members, and we look forward to his enlightened speech. Thank you. Thank you, Narendra Surana ji. Awaaz aa rahi hai Surana ji? बिल्कुल बिल्कुल आ रही है सर। राम राम भाई जी। राम राम। जय राम जी की, जय राम जी की, जय राम जी की। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। देखिए, आज द फेडरेशन ऑफ तेलंगाना चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और द फेडरेशन ऑफ आंध्र प्रदेश चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का ये जॉइंटली प्रोग्राम है वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आत्मनिर्भर भारत अभियान के बारे में, अपॉर्चुनिटीज फॉर इंडस्ट्री, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और इस प्रोग्राम में उपस्थित हमारे बीच में करुणेंद्र दस्ती, प्रेसिडेंट एफटीसीसीआई, और रमाकांत इनानी, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट एफटीसीसीआई, के भास्कर रेड्डी, वाइस प्रेसिडेंट एफटीसीसीआई, राव साहब एफएपीसीसीआई, और श्रीनिवास गरीमेला जी, चेयरमैन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कमेटी। मुझे लगता है इसमें से कुछ बाद में जुड़ेंगे, कुछ अभी जुड़े हुए हैं, और संचालन हमारे ख्याति जी कर रही है, और हमारे नरेंद्र सुराना जी अभी मेरा इंट्रोडक्शन दे रहे थे, और आप सुरेश जैन साहब का भी जिक्र कर रहे थे। अगर सुरेश जैन साहब जुड़े हुए हैं तो उनको भी धन्यवाद, नहीं तो वो सुन रहे हैं तो उनको भी धन्यवाद कि आपने मुझे आज बहुत ही एक आत्मनिर्भर भारत अभियान पे बहुत ही अच्छी एक कॉन्फ्रेंस करने का अवसर दिया। देखिये, मैं पहले तो आपको कंसेप्ट समझाने की कोशिश करता हूं, व्हाट इज दिस आत्मनिर्भर भारत अभियान। आवर सो मेनी कांग्रेसी फेलो, दे आर क्रिटिसाइजिंग इट, दैट इज इट इज ए नथिंग न्यू। महात्मा गांधी वाज टॉकिंग अबाउट द सेल्फ रिलायंस, एंड नेहरू, पंडित नेहरू आल्सो टॉकिंग, बट इट इज समथिंग न्यू।
देखिए आप यू लिसन द लेक्चर ऑफ और रिविजिट द लेक्चर ऑफ 12 मई 2020 जो मोदी जी ने दिया 12 मई 2020 जिससे आत्मनिर्भर भारत अभियान की नींव पड़ी, ये ऑल टुगेदर डिफरेंट है जी। आजादी के समय महात्मा गांधी बात करते थे ग्राम स्वराज्य की, लेकिन हम शासन में नहीं थे। जब हम शासन में आए, देश आजाद हुआ, पंडित नेहरू उस देश के पहले प्राइम मिनिस्टर बने, तो ग्राम स्वराज्य बहुत पीछे छूट गया था समय। और बहुत से विश्लेषण करने वाले लोग कहते हैं कि पंडित जी की नीतियों में कहीं ग्राम स्वराज्य का विषय ही नहीं था, लेकिन उन्होंने गुड़गांव में कांग्रेस का अधिवेशन था 1955, उसमें उन्होंने सेल्फ रिलायंस की बात की, लेकिन वो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात करते हैं उस पीरियड में, और वो जरूरत भी थी। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री का कालखंड आता है, जब हमें अमेरिका कहता है कि अगर हमसे गांव लेने तो ये शर्तें हमारी रहेगी, और शास्त्री जी वो शर्तें मंजूर नहीं, कंडीशन मंजूर नहीं थी। तो लाल बहादुर शास्त्री जी भी सेल्फ रिलायंस की बात करते हैं, बट दैट इज ट्रू इन एग्रीकल्चर सेक्टर। यू सी द सीरीज ऑफ द सेल्फ रिलायंस सिस्टम। महात्मा गांधी वाज आल्सो टॉकिंग अबाउट द सेल्फ रिलायंस बट ग्राम स्वराज। पंडित नेहरू वाज आल्सो टॉकिंग द सेल्फ रिलायंस अप टू द लिमिट ऑफ द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, एंड लाल बहादुर शास्त्री वाज टॉकिंग अप टू द लिमिट ऑफ द एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। लेकिन लाल बहादुर शास्त्री जी ने एक एक्शन भी लिया, बाकी लोगों ने एक्शन कम लिए, बात ज्यादा करी। कुछ एक्शन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के आए भी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उसमें टेक्नोलॉजी भी बाहर की थी, आत्मनिर्भर नहीं थे हम। हमारे कई ऐसे प्लांट जो पंडित नेहरू जी के समय लगे हैं वो बेस्ड ऑन रशियन टेक्नोलॉजी और कोई देश की टेक्नोलॉजी या फंडिंग भी बाहर की थी लगे। हम आत्मनिर्भर भारत के अभियान की बात कर रहे हैं आज, अपॉर्चुनिटी फॉर इंडस्ट्री। उसके बाद जो शास्त्री जी ने एक्शन लिया वो जनता से जोड़ करके लिया, और उसका परिणाम ये हुआ कि इंडिया में लोग एक दिन का फास्ट रखने लगे मंडे। ये इट वॉज अपील ऑफ लाल बहादुर शास्त्री, और उसके बाद अमेरिका जैसी शक्ति को भी धक्का लगा, और हमने गेहूं उनसे नहीं लिया और हमारे किसानों ने ज्यादा गेहूं बोना शुरू किया, तो हम एग्रीकल्चर सेक्टर में आत्मनिर्भर बने। लेकिन ये जो नरेंद्र मोदी जी आत्मनिर्भर भारत अभियान की बात कर रहे हैं, दैट इज इन टोटो। इट इज दिस आत्मनिर्भर भारत अभियान दैट इज इन टोटो, स्टार्ट फ्रॉम स्पेस टू सी। कोई भी सेक्टर, स्टार्ट फ्रॉम इंडस्ट्री टू एग्रीकल्चर, कोई भी सेक्टर। इवन प्रधानमंत्री जी कई बार कहते हैं इवन इन थिंकिंग, हम कई बार थिंकिंग में भी आत्मनिर्भर नहीं है। एक अच्छा उदाहरण वो देते हैं कि लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये तीन वर्ड हैं जिसको हम भी मान रहे हैं और संसार भी मानता है कि ये फ्रांस की क्रांति से उपजे। इट इज द बाई प्रोडक्ट ऑफ द फ्रेंच रिवोल्यूशन ऑफ 1789। जिस समय हम गुलाम थे, हमारे पे शासन कोई और कर रहे थे, वो राइटर लिख रहे थे, हम मान रहे थे, और आजाद होने के बाद भी हमारे लोग लिखते हम मानते थे। लेकिन मोदी जी कहते नो, इट इज नॉट करेक्ट। मोदी जी का कहना है कि लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी का लिंक है रिपब्लिक से, और रिपब्लिक किस देश में सबसे पहले आया, तो आप साइट पे जाएंगे तो देखेंगे कि रिपब्लिक सबसे पहले इंडिया में आया। कर्नाटका में सबसे पहले 1000 साल पहले, तमिलनाडु में, वैशाली गणराज्य जिसका जिक्र साइट पे भी देखते हैं, वेस्टर्न में नहीं था उस समय जब वैशाली गणराज्य था। तो रिपब्लिक सब जब पहले इंडिया में था तो इसका मतलब हमारे यहां लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी जैसे शब्द पहले भी थे, हम थिंकिंग में भी गुलाम हो गए
और हमने कह दिया ये फ्रांस की क्रांति के उपजे हुए शब्द हैं, ये आत्मनिर्भर भारत अभियान इन टोटो स्टार्ट फ्रॉम थिंकिंग इंडस्ट्रियल सेक्टर टू एग्रीकल्चर सेक्टर, फ्रॉम रिसर्च इनोवेशन डेवलपमेंट, यू कैन सी द समुद्र विज्ञान, अंतरिक्ष विज्ञान, कोई भी, अभी जैसे कल सूर्य ग्रहण हुआ, खगोल शास्त्र की घटना, उसमें इंडिया का कोई मुकाबला नहीं है। तो हम हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सकते हैं। ये जो 12 मई 2020 को प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा की थी, ये आत्मनिर्भर भारत अभियान इस तरह का है, ये अभियान इन टोटो है। कोई पूछ सकते हैं आप में से, और कई मेरे साथी पूछते भी हैं, कि इसमें नया क्या है? तो मैं वो नया क्या वो बता रहा हूं। अभी जैसे मैंने कहा इन टोटो, ये साइलोज में नहीं है, पीस मील में नहीं है, टुकड़ों में नहीं है। दूसरा, कुछ लोग पूछते हैं कि इससे क्या फर्क पड़ेगा। इससे फर्क पड़ेगा, आप एक उदाहरण देके समझाने की कोशिश करता हूं। स्वच्छ भारत मिशन 2015 में आता है, प्रधानमंत्री मोदी जी यहाँ वाल्मीकि मंदिर है हमारा दिल्ली में, वहां झाड़ू उठाते हैं और शुरू करते हैं स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2015, महात्मा गांधी की जयंती। वो कुछ लोग कह सकते हैं कि स्वच्छ भारत मिशन तो पहले भी था, मैं ये नहीं कहता नहीं था, निर्मल ग्राम योजना भी थी, स्वच्छ भारत मिशन भी था, सब था, लेकिन माइंडसेट में वो पेनिट्रेशन नहीं था जो 2015 के बाद आया। आज हम देखते हैं, आप 2015 से पहले के रेलवे स्टेशन देखना और 2015 के बाद के रेलवे स्टेशन देखना, यू कैन सी द चेंज कि रेलवे स्टेशन में इतना चेंज आया। आप रेलवे स्टेशन छोड़ दीजिए, अपने घर में आप कचरा करके देखिए, आपके बच्चे आपको टोकेंगे, नो पापा डस्टबिन में डालिए। 2015 से पहले कोई नहीं टोकता था आपके घर में। ये तो स्वच्छ भारत मिशन में चेंज आया है और हर आदमी सोचने लगा है कि देश स्वस्थ रहना चाहिए, इससे बीमारियां कम होगी, हर जगह स्वस्थ रहें, संस्थान स्वस्थ रहें, जहां हम बैठे हैं वो स्वस्थ रहें। तो क्लीनिनेस के बारे में जो ये सोच आया है, ऐसा ही सोच आत्मनिर्भर भारत अभियान के बारे में तेजी से ला रहे हैं मोदी जी। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि साहब इसमें क्या ऐसा है, कुछ लोग कहते हैं अपने को भी कई बार लगता है कि ऐसा क्या है। जैसे एक शब्द आया इसी अभियान में कि हमें लोकल के लिए वोकल बनना है, तो बहुत से लोग कहते हैं ये तो नया क्या है। ये नया है, क्या नया है? जैसे मैं मेरा उदाहरण देकर ही समझाता हूं कई बार, कि मैं जब राजस्थान स्टेट में आईएएस ऑफिसर था तो मैं एक जिले का कलेक्टर था, मेरे एक एडीएम एक घड़ी पहन के आए, घड़ी को बहुत से लोगों ने उनसे पूछा, एसडीएम पूछ रहा था, एक तहसीलदार थी लेडी वो पूछ रही थी कि एडीएम साहब ये घड़ी बहुत अच्छी है कहाँ की है, तो एडीएम साहब बता रहे थे ये जर्मनी की है, इसका ये ब्रांड है। मैं तो उस समय भी खैर लोकल चीजों को ही प्रेफरेंस देता था, लेकिन इसका ये ब्रांड है, इसमें ये लगते भी अच्छी है और ये सब चीजें, तो वो पूछ रहे थे, तो खरीदने वाली वो लेडी थी तहसीलदार, उसने भी एक ऑर्डर दिया। तो हम जो जर्मनी की घड़ी बनाने वाले कंपनी ने हमको नहीं कहा कि आप उसको प्रमोशन करो, लेकिन इंडिया में हम उसका प्रमोशन करते थे। मैंने एक उदाहरण दिया एक घड़ी का, ऐसे बहुत सी विदेशी चीजों का हम जाने अजाने में उसकी तारीफ करते थे, उसको अच्छा बताते थे, और जो पास में बैठा हुआ आदमी है उससे प्रभावित होता था और उसके मन में भी इच्छा होती थी कि मैं भी घड़ी खरीदूं, और उसके बाद वो घड़ी का ऑर्डर देता था, उस कंपनी को ऑर्डर मिलता था जो बार की थी और वो आइटम इंडिया में आता था, हम यूज करते थे। मोदी जी ने कहा कि क्या आप पहन रहे हो, क्या कर रहे हो, वो आपका काम है, आप लोकल जो चीजें पहनते हैं उनको प्रमोट करो, उसके लिए वोकल बनो। जैसे किसी ने HMT की घड़ी पहन रखी है, तो विदेशी घड़ी की आप तारीफ करो नहीं करो आपका काम है, लेकिन HMT की घड़ी की तारीफ करो कि क्या घड़ी आपने पहन रखी है यार, बहुत सुंदर लगती है, व्हाइट कलर यार आपके शरीर पे जचता है, आपके ये लेफ्ट हैंड है,
जैसे जब से आपने एचएमटी घड़ी पहनी है तब से आपका चमकने लग गया, बहुत अच्छा लगता है। आप लोकल के लिए वोकल क्यों नहीं बन सकते? आप विदेशी सामान के लिए वोकल बन रहे हो और लोकल सामान कोई यूज कर रहा है तो उसके लिए वोकल नहीं बन रहे हो। तो ये डिफरेंट है साहब। इसमें जो पहले प्रोग्राम चलते थे और अब जो प्रोग्राम चलते हैं उसमें ये डिफरेंस है। मैं ये भगवती जी जुड़ गए हैं, ये हमारे बीकानेर के ही है, तो एक उदाहरण देता हूं इनको। मैं अभी राजा ही गया था बीकानेर, तो एक महिला के यहाँ हम गए, वो मोदी जी ने कहा था अभी ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में किसी स्टेक होल्डर से पूछ के आता और जो बच्चे क्या सोचते हैं और पेरेंट्स क्या सोचते हैं। तो एक फैमिली में गया, वहां मैं ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में बच्चों से पूछ रहा था, तो दो महिलाएं बैठी थी आपस में बात कर रही थी। एक बिंदी लगाई हुई महिला थी, तो उसने कहा तेरी बिंदी बहुत चमक रही है, बिंदी समझ रहे हो यहाँ लगाते हैं, बहुत चमक रही है। तो उसने कहा ये चाइना की है, हमें क्यों बोलना चाइना की है? और फिर उसने कहा तो बहुत चमकती है, कहाँ मिलती है? आप उसकी डिमांड जनरेट कर रहे हो वहां बैठे बैठे। अगर लोकल बिंदी पहन रखी है तो उसकी बात करो कि बहन ये बिंदी कहाँ की है, ये चूड़ी कहाँ की है, ये तो बहुत अच्छी है, कहाँ की है? बोला मैं जयपुर से लाई थी। आप लोकल चीजों की डिमांड जनरेट करो अपनी डिस्कशन में भी, ये लोकल फॉर वोकल बनना है। ये कंसेप्ट थोड़ा सा समझना पड़ेगा, इसलिए माइंड सेट चेंज करने के लिए ये नया नाम भी नया है और इसमें काम भी नया है, आत्मनिर्भर भारत अभियान, दैट इज इन टोटलिटी, मैंने जैसे आपको कहा। अब इसमें एक प्रोग्राम आ रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं साहब तो धरातल पे कब उतरेगा, उतरेगा नहीं उतरेगा, इसकी बढ़िया आलोचना हुई। तो वैसे ये 20 लाख करोड़ का प्रोग्राम है पूरा, लेकिन एक प्रोग्राम है इसमें एमएसएमई सेक्टर, आप इंडस्ट्रियल सेक्टर के लोग ज्यादा बैठे हो, एमएसएमई सेक्टर का एक प्रोग्राम है 3 लाख करोड़ का। आप हैदराबाद में हो और आपने देखा होगा कि इस समय कुछ बैंक टेलीफोन करके कुछ इंटरप्रेन्योर को, कुछ ट्रेडर को, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर में ट्रेडर भी आ गए, कुछ सर्विस सेक्टर के लोगों को उनको पूछ रहे हैं। ये आत्मनिर्भर भारत अभियान में एमएसएमई सेक्टर की डेफिनेशन बदलती है, ये आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूं, उसमें सर्विस सेक्टर को भी जोड़ दिया। वो पूछ रहे हैं फोन करके कि 29 फरवरी 2020 को जो आपने लोन लिया था सीसी लिमिट और टर्म लोन, उसका 20% जो इतना ड्यू है उसका 20% आप एलिजिबल हो। सपोज करो, एक उदाहरण देता हूं, किसी का टर्म लोन और सीसी लिमिट 10 लाख 29 फरवरी 2020 को ड्यू था, नहीं दे पाया वो 10 लाख रुपए, उसका 20% 2 लाख रुपए, तो बैंक मैनेजर मेल भेजते हैं उसको, उस अकाउंट वाले को मेल भेजते हैं कि आप 2 लाख रुपए के लिए एलिजिबल हो, वांट टू अवेल अ लोन। तो वो मेल पे ही वो सूचना दे, यस आई वांट टू टेक ए लोन, तो उसका मेल पे ही लोन सैंक्शन हो जाता है। इसको ई गवर्नेंस बोलते हैं अपन, और लेकिन ई गवर्नेंस को अपन जानते हैं, लेकिन तेजी से बैंक लोन के सैंक्शन केस में ई गवर्नेंस आएगी ये कल्पना नहीं थी। कोई फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, बैंक मैनेजर हिमसेल्फ आस्किंग यू इफ यू आर एलिजिबल अंडर आत्मनिर्भर भारत अभियान अंडर एमएसएमई सेक्टर, तो वो ऑनलाइन आपको पूछते हैं, ऑनलाइन आपको जवाब देना है। आपका लोन सैंक्शन होता है, उसके बाद आपको बैंक में जाकर के एक साइन करना पड़ता है डिस्पर्समेंट के कागज पर, और आपका अमाउंट खाते में ट्रांसफर हो जाता है। ये धरातल पे उतर रहा है। कुछ लोगों को अगर आप जानकारी करनी है तो मैं हैदराबाद के कुछ नंबर दे दूंगा, आप उनको पूछ लेना। इतना सरल तरीके से और सुगम तरीके से कभी इस देश में लोन नहीं मिला। ऐसा ही हम इस आत्मनिर्भर भारत अभियान में 2 लाख करोड़ का जो लोन है केसीसी के माध्यम से एग्रीकल्चर सेक्टर को देने का, वो भी इसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। अभी उसमें काम अभी शुरू होने वाला है, लेकिन एमएसएमई सेक्टर में शुरू हो गया। आपने देखा होगा बहुत लोन लोगों को पास आ गया। तो ये जो विषय था आत्मनिर्भर भारत अभियान में कि हमें 4 क्षेत्रों में सुधार करना है, लैंड,
लेबर, लिक्विडिटी एंड लॉ. तो लिक्विडिटी तेजी से लोगों को मिले, ई गवर्नेंस के माध्यम से मिले, इट हैज बीन स्टार्टेड. अब आ जाइए लॉ में. अब लॉ में जब हम रिफॉर्म करते हैं तो कुछ लोग हमारे पे कहते हैं कि नहीं नहीं अभी तो COVID-19 के कालखंड में, कोरोना वायरस के कालखंड में हमें सीधा पैसा देना चाहिए. कई बार जो रिफॉर्म है वो भी रिलीफ में कन्वर्ट होता है. मैं जैसे एक उदाहरण देता हूं, आपके भी यहां ऐसा हुआ होगा कई सेक्टर में, लेकिन एक सेक्टर में मेरी बीकानेर का उदाहरण देके समझाना चाहता हूं, सुराना जी के एकदम समझ में आएगा कि बीकानेर में एक मोठ की फसल होती है, वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है मोठ. वो हमारा भुजिया, जो हल्दीराम जी भुजिया खाए होंगे ना, नमकीन जिसको बोलते हैं, वो उसमें पड़ता है मोठ, लेकिन इरिगेटेड लैंड का वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट नहीं है. लेकिन एसेंशियल कमोडिटी एक्ट हमेशा आड़े आता था. 1955 में बना कभी एसेंशियल कमोडिटी एक्ट, और उसमें स्टॉक लिमिट लगाने की राज्य सरकारों को पावर थी. आपके यहाँ भी व्यापारी के यहाँ लगा होगा, ईसी एक्ट तो आगे आता ही है. और ईसी एक्ट लग गया तो उसमें लग गया, सपोज करो 10 क्विंटल से ज्यादा मोठ नहीं रख सकते, तो अगर किसी व्यापारी के पास 11 क्विंटल मोठ पड़ा है तो वो चिंतित होता था कि मेरे को ईसी एक्ट लग जाएगा. और कभी कभी कोई शिकायत कर देता तो ईसी एक्ट लग जाता था. जिला कलेक्टर के यहाँ पेशी पड़ती थी लंबा, उसका 2-4 साल लग जाते थे, उसको वकील करना पड़ता था डिस्कशन. ये 1955 का ईसी एक्ट है. मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि रिफॉर्म से भी रिलीफ कैसे मिलती है. अब आप देखिए, इसी आत्मनिर्भर भारत अभियान में हमने ईसी एक्ट में अमेंडमेंट किया. द ईसी एक्ट हैज बीन अमेंडेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. और उसमें कहा कि अगर वार होगा, कुछ और होगा, उसको छोड़ करके बाकी तो स्टॉक लिमिट लगाने की, ये केसेस करने की, प्रोसिक्यूशन करने की, ये प्रोविजन आपके डेफर ये लागू नहीं रहेंगे. तो अब क्या होगा, किसान मोठ की फसल बोएगा, उसको ये डर नहीं रहेगा कि मैं किस व्यापारी को बेचूं, क्योंकि वहां स्टॉक लिमिट नहीं है, ईसी एक्ट समाप्त है, तो किसी को भी दे सकता है, ज्यादा तो खरीदने वाला उसी को भी दे सकता है, तो उसको पूरा एमएसपी पे मोठ उसका बिक जाएगा. नहीं तो वो दिल्ली बेचता था, और दिल्ली आता था कितने ही टोल टैक्स पार करके, क्योंकि वहां तो स्टॉक लिमिट लग जाती थी. दिल्ली में क्या होता था कि व्यापारी उसको खरीदते थे, कम पैसे देते थे, और दाल मिलों में जाकर के उस मोठ की दाल बनती थी. वो जो दाल बनती थी वो दिल्ली में कोई नहीं खाता था, मोठ की दाल, और वो वहां दिल्ली में काम ही नहीं आती थी, वो वापिस बीकानेर आती थी हमारे यहाँ, और वो जो भुजिया बनता है उसी में ही वो दाल जाती थी. तो ये एक हमने रिफॉर्म किया, और रिलीफ 4 सेक्टर को मिला. कौन कौन से? जो एग्रीकल्चर कर रहा है मोठ की, उनको रिलीफ मिली. नगद पैसा देना कोई जरूरी है क्या? इस आत्मनिर्भर भारत में ऐसे कई पैकेज हैं जिससे एक रिफॉर्म से कई सेक्टर को लाभ हो रहा है. जो मोठ उत्पादन कर रहा था उसको रिलीफ मिली, जो व्यापारी था जो मोठ खरीदने के लिए स्टॉक लिमिट से डरता था इसी एक्ट के कारण, कलेक्टर के यहाँ पेशी हो जाएगी, इंस्पेक्टर आ जाएगा, एसडीएम आ जाएंगे, उसको रिलीफ मिली. और उसके बाद वो मोठ जो हमारी दाल मिलें थी बीकानेर में, उनको मिलती नहीं थी और दिल्ली में जाती थी, वो दाल मिलों को रॉ मटेरियल मिला, तो दाल मिलें चलेगी, तो उत्पादन करेगी, और वहीं का वहीं वो जो मोठ की दाल बीकानेर में जो भुजिया बनाने वाले हैं, स्मॉल सेक्टर, सेक्टर से लेकर के टाइनी सेक्टर से लेकर के हाउस होल्ड इंडस्ट्री लेकर से बड़े हल्दीराम भुजिया तक, लार्ज स्केल इंडस्ट्री भी हल्दीराम भुजिया, वो भुजिया बनाने वाले सबको दाल मिल जाएगी. तो एक हमने रिफॉर्म किया इसी एक्ट का, और उसको रिलीफ 4 सेक्टर को मिली, किसान को मिली, व्यापारी को मिली, दाल मिल बनाने वालों को मिली, और भुजिया बनाने वालों को मिली. तो आप मुझे बताइए कि रिफॉर्म रिलीफ कैसे नहीं होता है जी? हमारे लोग आलोचना कर रहे हैं कि नहीं साहब ये तो रिफॉर्म है, इसमें क्या रिलीफ होगा. रिफॉर्म और रिलीफ विरोधाभासी नहीं है, इट इज नॉट कॉन्ट्राडिक्टरी, इट इज सप्लीमेंट्री एंड कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर. ये समझना पड़ेगा. कुछ लोग आलोचना करते हैं कि आप कोल को कॉमर्शियल क्यों किया, कुछ लोग आलोचना करते हैं
कि आपने स्ट्रेटेजिक सेक्टर उसमें आपने जो पीएसयू हैं, क्योंकि मेरे पास मैं हैवी इंडस्ट्री एंड पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस का काम देखता हूं, तो हमारे यहाँ कई लेटर आते हैं आजकल कि आपने पीएसयू पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में स्ट्रेटेजिक सेक्टर का जो जैसे कोल है, पेट्रोलियम है, इसमें सीमा चार कैसे कर दी। इसका मतलब आप पीएसयू को बर्बाद करना चाहते हो, ऐसे आलोचना करते हैं। मैं कोल की बात करता हूं पहले, ये आत्मनिर्भर भारत अभियान का ही पार्ट है। इस देश में देश आजाद हुआ उससे पहले भी कोल था, देश आजाद हो गया उसके बाद भी कोल था, फिर हम कोल इंपोर्ट क्यों कर रहे थे? ये प्रश्न तो है ना सबके सामने, क्यों करते थे हम? क्योंकि हमने कोल माइन जिसको दी कैप्टिव पावर प्लांट लगाने के लिए, तो उसने कोल माइंस ले ली, कैप्टिव पावर प्लांट भी लगा लिया, कैप्टिव पावर प्लांट चला नहीं किसी कारण से, तो वो माइंस बेकार हो गई और वर्तमान रूल्स के तहत वो माइंस काम ही नहीं आती थी। तो हम कहते थे भाई माइंस तो हमने 100-150 दे रखी है, लेकिन वो लिंक थी कोल, इसके कोल के साथ कैप्टिव पावर प्लांट के साथ, और फिर हमें जरूरत पड़ती थी कोल की तो कोल हम इंपोर्ट करते थे। तो ऐसे सिस्टम में रहना था या कभी चेंज लाते इसमें? इसलिए कोल को हमने कॉमर्शियल करा। अब कोल इंडिया लिमिटेड के कुछ लोग कहते हैं, मतलब कुछ लोग तो समझ गए अब कि ये तो काम तो अच्छा हुआ, तो अब क्या होगा इससे कि जो कोल माइंस जिसने ली, कैप्टिव पावर प्लांट जिसका नहीं चला, तो दूसरा आदमी आकर के उस माइंस में, तो माइंस तैयार है कोल की डेवलप की हुई, उससे कोयला निकालेगा, तो देश को फायदा होगा कि नहीं होगा? हमारा इंपोर्ट बिल कम होगा कि नहीं होगा? एक रिफॉर्म और कितना फायदा जी, ये चीजें समझने की जरूरत है। अब इसकी भी आलोचना करते हैं स्ट्रेटेजिक सेक्टर में, एक उदाहरण देकर समझाने की कोशिश करता हूं जिससे आपको आइडिया लगेगा कि ये विषय क्या है। अब जैसे एक रेलवे भी हमारा स्ट्रेटेजिक सेक्टर है, पेट्रोलियम भी स्ट्रेटेजिक सेक्टर है, ऐसे कई हमारे सेक्टर है। तो अब रेलवे, अब एक उदाहरण देता हूं, रेलवे में हमारे यहां 15 या 16 पीएसयू है। आपको समझाने की कोशिश के लिए बताता हूं, एक पीएसयू है जो कैंटीन देखता है रेलवे की, ट्रेनों में खाना कैसे बनेगा, मेनू क्या होगा, ऐसा देखता है, पीएसयू है उसका नाम, और उस वो अपने कहता भी हमने तो पीएसयू। और एक पीएसयू ऐसा है जो रेल के यात्रियों की सुविधा देखता है, एमिनिटीज। तो एक झगड़ा हो गया कि जो कैंटीन देखने वाला पीएसयू है रेलवे का, उसने कोई ऑर्डर निकाला, और जो एमिनिटी देखने वाला रेलवे का पीएसयू, उसको जचा नहीं। तो पहले तो समझा इसकी पार पड़ी नहीं, रेलवे बोर्ड ने भी की पार पड़ी, तो ये एमिनिटी देखने वाला पीएसयू कोर्ट में चला गया, और कोर्ट केस कितना चला, 15 साल ये भी लड़ रहे हैं वकील, हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक मैटर गया, ये भी लड़ रहे हैं और वो कैंटीन वाला भी पीएसयू, दोनों है तो रेलवे के पीएसयू, वकीलों की तनख्वाह जा रही है, वो जनता की तनख्वाह है, जनता का टैक्स पेयर का ही पैसा है, और दोनों रेलवे की बात नहीं मान रहे हैं, वो तो हम तो इंडिपेंडेंट है, और सुविधा किसी को नहीं मिल रही है क्योंकि वो स्टे लेके आ गया एमिनिटी वाला। तो ऐसी लड़ाई में ये तय किया कि एक पब्लिक जो स्ट्रेटेजिक सेक्टर होगा, जिसको हम रेलवे पेट्रोलियम ऐसे बोलते हैं, इनमें पीएसयू की संख्या 4 से ज्यादा नहीं होगी, तो क्या गलत है जी, बाकी पीएसयू मर्ज हो जाएंगे, व्हाट इज रॉन्ग इन इट, मेरी समझ में नहीं आया। ये आत्मनिर्भर भारत अभियान में बहुत बेसिक चेंज कर रहे हैं हम चीजों को, जिससे देश तेजी से आगे बढ़ेगा, और हम मैं जो जो, जो सेक्टर बता रहा हूं, सेक्टर में इतनी तेजी से आगे काम होने वाला है कि अब तक जो अटका हुआ काम था प्रोसीजर के कारण, वो सारे हर्डल दूर हो रहे हैं। मंत्रियों के ग्रुप बने हुए हैं, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स जो डेली मीटिंगें करते हैं, 15 दिन में अपनी रिपोर्ट देते हैं, कहां कहां हर्डल आ रही है। 4 चीजों का हमारे पे जोर है, मेक इन इंडिया प्रोग्राम, इंपोर्ट का बिल कम करना, एक्सपोर्ट को प्रमोट करना, और एमएसएमई सेक्टर को स्ट्रेंथन करना। ये 4 बड़े काम होने के लिए
ये ग्रुप बने हुए, इम्पावर्ड कमेटी भी बनी हुई है अधिकारियों की, वो भी लगातार चर्चा कर रही है। कैबिनेट सेक्रेटरी हमारे जो राज्यों के चीफ सेक्रेटरी, उनसे पूछ रहे हैं कि आपके यहाँ पे कोई इम्पावर्ड ग्रुप बना हुआ है तो सुझाव दीजिए, इसमें जो हर्डल्स आ रही है प्रोसीजर को लेकर के उसको दूर करें। ये सब आत्मनिर्भर भारत अभियान का पार्ट है, इसलिए ये अपॉर्चुनिटी है। माना कि ये संकट बड़ा है कोविड का, लेकिन हमें इसको अपॉर्चुनिटी में बदलना है, और आज का सब्जेक्ट यही है। और कई ऐसे चीजों को हमने अपॉर्चुनिटी में बदला भी है। मैं आपको बताऊं, ये नमस्ते भारतीय अभिवादन है, ये कोविड की महामारी में पूरे संसार में गया कि नहीं गया, पूरे संसार ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, तो भारत का मान सम्मान बढ़ा ही है कि भाई ये अभिवादन टू ग्रीट इज अदर, नमस्ते भारतीय अभिवादन। ये काढ़ा जो आयुष मंत्रालय आजकल चला रहा है, कई जगह से आ रहा है, ये काढ़ा पूरे संसार में चला गया। बहुत से जो विदेशी लोग हैं जो पूछते हैं भाई काढ़े में क्या क्या पड़ता है, और हमारे भारत में तो हर गृहिणी के घर में जो रसोई है उसका नाम ही पहले रसायनशाला था, रसायनशाला, उसको अभ्रंश बोलते सोलते हो गई रसोई, जहां रस बरसे वो रसोई। खाना बनाते समय खाने में रस बरसना चाहिए, खाना खाते समय रस बरसना चाहिए, वो रसोई। लेकिन हमने क्या किया, वेस्टर्न कल्चर अपना करके किचन को अपना लिया। किचन का हम अगर संधि विच्छेद करते हैं तो किचन का वाव अर्थ होता है कि जहां किच किच हो वो किचन। और क्या किच किच होती है, कि पतिदेव कहते हैं कि आपने इसमें नमक कम डाला, वो कहते हैं आपको बनाना ही, आपको पता ही नहीं है, मैं तो बैंक में काम करके आई थी और आपने कोई मदद नहीं की मेरी, आपने वो कुर्सा भी नहीं फेरा और आपकी नमक कम, आपको शर्म नहीं आती, मैं वहां काम करके आई हूं, मैंने किच किच, हम किच किच में पड़ गए। जो हमारी रसायनशाला थी जिसका नाम था रसोई, जहां रस बरसे, ये हमारा प्रिंसिपल था, खाना खाते समय बात नहीं करनी, पॉजिटिव थिंकिंग रखनी, बोलना नहीं और प्रेम से बात करनी, ये हमारे कल्चर का पार्ट था। इसलिए हमारे शरीर में ज्यादा इम्यूनिटी है, कोविड भी हमारा ज्यादा कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमारे रसोई में रसायनशाला है, हमारी रसोई में रसायनशाला है, इसलिए कोविड भी ज्यादा कुछ नहीं कर पाएगा। इसलिए ये आपदा है, लेकिन ये काढ़ा पूरे संसार में चला गया, हमारी रसोई की बहुत तारीफ होती है भी हर जगह, तो आपदा अवसर में बदली कि नहीं बदली। ये कमचा ये वैसे आसाम का है, मैं इसको लोकल के लिए वोकल बन रहा हूं, तो ये आसाम का है, आपके यहां भी कमचा हैदराबाद में भी, तेलंगाना में भी और आंध्रा में भी बनता है। ये पुराने जमाने में लोग इसको पहनते थे, तो मैंने अभी एक बहुत रिसर्च करने वाला कोई आदमी आया जो स्पिरिचुअल रिसर्च करता है, वो कह रहा था कि हमारी ऋषि मुनियों को इनका पहले ज्ञान था कि गमछा रखना चाहिए, तो इसका बड़ा कारण जो था, मैंने कहा यार फिर लोगों ने छोड़ा क्यों, लेकिन मुझे याद है कि गांव का आदमी कभी किसी का संस्कार करने जाता, किसी की डेथ हो जाती है तो उसका जब क्रीमेशन करने के लिए जाता है तो गमछा जरूर पकड़ता है, बोला गमछा दो वहां जाना है। तो मैं साधु को पूछ रहा था, साधु ने कहा इसलिए कह रहा था, वो कहता है वो गांव का आदमी, वो उसको किसी ने कहा होगा, वो अभी भी अडॉप्ट करता, शहर का नहीं अडॉप्ट करता। डेड बॉडी पे कोई मक्खी बैठी है, वो मक्खी उसके ऊपर अगर बैठे तो उसको हाथ से नहीं उठावे, वो इससे उठावे ऐसे ऐसे, ताकि टच नहीं हो, इसलिए वो गमछा मांगता है संस्कार के समय। तो ये चीजें हमारे पास थी भाई, इंडियन कल्चर को प्रमोट करने का अच्छा अवसर है और साथ में इंडस्ट्री को भी प्रमोट करने का अच्छा अवसर है, जिसका जिक्र आपने किया सुराना जी ने चाइना का, कि ये वातावरण बना हुआ है। देखिए ये सब चीजें आती है, हमें भारत को आत्मनिर्भर बनाना है। अगर आपको कोई तकलीफ आ रही है तो आज आपने जिक्र किया है, क्या हल निकल सकता है हम निकालेंगे, लेकिन हमें भारत को आत्मनिर्भर बनाना, हमारा इंपोर्ट बिल हमें कम करना। मैं सूरत के व्यापारियों से बात कर रहा था तो एक सुझाव उन्होंने दिया, बहुत अच्छा सुझाव दिया, ऐसे वेबिनार होती है तो सुझाव निकलते भी हैं। उन्होंने सुझाव दिया कि साहब ये जो चाइना से कपड़ा आता है ये धागे से भी सस्ता है, तो हमारे यहाँ टेक्सटाइल मिलें क्यों चलेगी,
जब कपड़ा ही धागे से सस्ता आ जाएगा तो टेक्सटाइल मिलें हमारी क्यों चलेंगी। तो हमने पता किया, अभी डीप में जाओ, बोला अभी तो नहीं बताएंगे, हम आकर के बता सकते हैं, आकर के बताओ, आकर के बता के गए। उन्होंने कहा इसमें ट्रेडर, कस्टम के अधिकारी और जो कुछ लोग चाइना के अधिकारी, ये सब मिले हुए, इसलिए वैल्यूएशन का सिस्टम बदल नहीं सकते। मतलब क्या वैल्यूएशन है कि साहब हमारे यहाँ वैल्यूएशन कपड़ा चाइना से आता है तो मीटर पे है, और जिन जिन लोगों ने तरक्की की है, जैसे बांग्लादेश ने किलो पे कर दिया, कपड़े को किलो में तोल सकते हैं, आराम से वैल्यूएशन हो सकता है, लेकिन मीटर से करने से उसके अलग अलग कोई रूप बन जाते हैं और क्या फायदा किसको होता है वो अलग है। इसलिए कपड़ा जो है वो चाइना में हमारे धागे से भी सस्ता आ रहा है और हम इसको रोक नहीं पा रहे। लेकिन ये कालखंड इतना इंपॉर्टेंट है, जब इसको हम आत्मनिर्भर भारत अभियान बनाना है तो धागे से कपड़ा कैसे सस्ता हो सकता है, इसका तो हमें अध्ययन करना ही पड़ेगा ना। जब अध्ययन किया तो पता चला कि हमें इस पे ये हमें वैल्यूएशन सिस्टम हमारा चेंज करना पड़ेगा। हमें इसको, हम अब जो मीटर पे कर रहे हैं, ऊपर अलग तरह का कपड़ा आता था, नीचे अलग तरह का कपड़ा आता था बंडल में, तो हम किलो से कर दो, कोई वैल्यूएशन का ज्यादा झगड़ा ही नहीं, ऊपर का जो बिल है उसके आधार पर देख लो। तो ये होते ही बोला, जैसे बांग्लादेश टेक्सटाइल में आगे बढ़ गया, इंडिया भी आगे बढ़ जाएगा। तो ये हम ऐसे जो हर्डल आ रहे हैं, अब तक हर्डल ठीक नहीं हो रहे थे, उसको दूर करने का भी समय, इसलिए इसको अवसर में बदलने का भी समय है। मुझे कुछ इस तरह की बातें कहनी थी आपको आज के इस प्रोग्राम में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब जुड़े। अब आगे का प्रोग्राम आप कैसे चलाएंगे वो आप पे निर्भर करता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, थैंक यू। कहती जी अब कैसे चलाना आप बताइए। थैंक यू, थैंक यू सो मच सर। जास्ती जी कुछ बोलना चाह रहे, कैन यू अनम्यूट मिस्टर जास्ती प्रसाद। थैंक यू सर, इट्स बीन म्यूजिक टू आवर ईयर सर, जो आपने वो इतना वोकल हुए गोइंग लोकल फॉर द इंडस्ट्री, इट इज म्यूजिक टू ईयर्स। आई मीन वी एज एन इंडस्ट्री वांट टू डू एवरीथिंग लोकली, बट अनफॉर्चुनेटली we are not being very competitive for various reasons, because of the volumes or because of the financial costs or whatever be the reason, we are not able to compete so well. Especially now, let's take Hyderabad, sir. We are a big pharma city, and we manufacture India's most drugs for the world are made here in Hyderabad. And a drugs ke liye jitne bhi APIs or you know your chemicals are there, they are being imported from China and elsewhere. And this we could not stop for one reason, that they see at the price. But I'm sure with little proactive action from the government, if you can support the industry by terms of finances or you know giving them benefits on getting latest equipment and machinery, or even putting some anti-dumpings on some of the chemicals, we as an Indian industry can grow to great heights, and we can be very self-reliant. And we have all the brains in the world, we have all the technology, we have all the scientists, we have everything to make. But you know, we are unfortunately, we are not able to break that small ice. And your thinking, I mean, your speech on this going local is really absolutely the need of the hour, sir. And thank you very much for that. And we have some questions. I think Kathy can take over. Thank you for us. Thank you, Mr. Jasti. Honorable Minister, we have few of our members who would like to ask questions. So can we start with the Q&A? Do you want to take all the questions or will you take all one? All the questions. All questions together? All the questions in one go, and I will reply in one. Sure. So the first question for, we have Mr. Ramakant Inani, who is the Senior Vice President of the Federation of Telangana Chamber. So Mr. Inani, please ask your question. Jairam ji ki sa, main Ramakant Inani hu sa, FTCCI ko upadhyaksh. Oh, Jairam ji ki, Inani ji. Narendra ji Surana aur maka Bhagwati ji Baldawa bhi sasural Nagpur mein hi hai, abhi Nagpur mein hi hai, Nagpur mein the miliya bhi hai, aur maki ki Mundwa ki seat pe li aapka Bikaner mein hi, ab Nagpur mein ya Delhi mein station hai, to Hyderabad mein 150 saal se wahan sa, to main aapke knowledge mein lana cha raha hu ki FDI ko attract karne ke liye already engineering sector ko de license kiya ja chuka hai,
लेकिन एससीजेड में लेबर और अन्य Mr. Inani, your voice is breaking. Can you repeat the question? We couldn't hear what you said. हाँ, FDI को attract करने के लिए engineering sector को already de-license किया जा चुका है. तो मैं चूंकि SEZ में labour और अन्य कानूनों में छूट होती है, तो मैं जानना चाह रहा हूँ क्या भारत सरकार heavy engineering के लिए कोई SEZ promote करेगी? इसके अलावा और एक थोड़ा हटके विषय है कि चेक बाउंसिंग केसेस 138 को उसको डिक्रिमिनाइज के से बाहर लाने की केंद्रीय सरकार सोच रही है, तो इसका उद्योग और व्यापार पे बहुत बड़ा गलत असर जाएगा, डिसिप्लिन खत्म हो जाएगा. तो ये उसके बारे में भी आप जरा ध्यान लाना चाह रहा हूँ. और पूरी मीटिंग का बाद में साहब जरा हैदराबाद का प्रवासियां कर लिया, कुछ तकलीफ है रेल वगैरह की, वो बाद में लास्ट में आपकी परमिशन सु आपने बताऊं सा. ठीक है, टेलीफोन कर दिया, नहीं तो मैं कई चीजें जवाब दे दूं थाने पर, टेलीफोन कर दिया. बोलो ख्याति जी, आगे ले. ओके, सो सेकंड क्वेश्चन सर है मिस्टर अच्युत राव, प्रेसिडेंट ऑफ फेडरेशन ऑफ आंध्र प्रदेश चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. मिस्टर अच्युत राव, अनम्यूट योरसेल्फ. Yes. Sir, we welcome the Atmanirbhar Bharat. I would like to, as the movement of Mr. Rao, can you be a bit louder? We cannot hear you. We welcome the Atmanirbhar Bharat as the movement of the ban on Chinese products picked up. We request the government to identify the friendly nations to have joint ventures with the Indian industries to produce products in telecom and electrical equipment and be competitive in the market, and also come out with a friendly policy for manufacturing of these products as part of the Make in India, sir. Thank you. Thank you. Okay. Third question we have, Mr. Bhaskar Reddy, Vice President of the Federation of Telangana Chambers. Namaskar, Mantri Mahoday. Namaskar. Federation of Telangana Chamber of Commerce ki or se aapka swagat karta hoon. Aur मेरा ये हम केंद्र सरकार से घोषित ये आत्मनिर्भर भारत की स्वागत करते हैं, और उसके पीछे जो सोच और हौसले है गवर्नमेंट की उसको हम स्वागत करते हुए, और हम ये जानना चाहते हैं कि ये टेलीकॉम इलेक्ट्रिकल कैपिटल गुड्स का जो इंपोर्ट हो रहा है, चीप इक्विपमेंट चाइना से बहुत आ रही है, उससे अपना इंडस्ट्री का बहुत फर्क पड़ रहा है. और आप भी ये कह रहे थे कि अपना फॉरेन एक्सचेंज सेविंग के लिए इसको रोकना होगा, और इसके लिए केंद्र सरकार की तरफ से कुछ वाइट पेपर अगर निकाला गया, ये क्या इक्विपमेंट है, ये व्हाट आर ऑल द सेक्टर्स, क्या क्या है इसमें, तो उसके बारे में एक वाइट पेपर निकाले तो अपना इंडस्ट्री और अपना एंटरप्रेन्योर्स को बहुत सुविधा होगी. Thank you, Bhaskar ji. Next, sir. Next is Mr. Srinivas Gerimela, Chairman of the Industrial Development Committee of the Federation of Telangana Chamber of Commerce. Good evening, Mr. Sir. I have two questions, one to suggestion and one to question. Actually, sir, for heavy industry and engineering capital goods growth, we have three key drivers. One is on the demand side, two on the investment side, and three on the policy side. On the policy side, we have a suggestion, sir. We request the government to come out with supportive policies wherein we get a tax holiday, and the amount that we save on tax holiday should be utilized by the industries for more investment in equipment. Instead of giving us a relief, a reform should be made wherever we save taxes that can be used for investment of more equipment for better productivity and more production. Second thing, sir, is a suggestion from some of our members here, is government of India should plan disinvestment of PSUs after they turn profitable so that we get a good valuation for these companies. That's also a suggestion. Thank you. Thank you. Next question we have Srimati Bhagwati Baldwa. She is also
the chairperson of our ladies wing. So madam, aap question pose kijiye. Pranam bhai ji. Ram Ram. अच्छा, सबसे पहले तो आपको अच्छा लगेगा जो आपने वोकल के लिए लोकल होने की बात की, तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि मेरे स्तर पे जैसे हर व्यक्ति, आपने जो कहा कि अपने स्तर पे शुरू करें, तो मैंने अपने स्तर से गुची और ये सब एलवी के पर्स छोड़ दिए हैं। ये ख्याति जी सामने हैं, ये आपने ये गुजरात के कच्छ वाला कपड़े का बैग कैसे लिया है, तो ये हमारी एक छोटी सी शुरुआत लोकल के लिए। धन्यवाद उसके लिए भगवती जी। और हमारे जो यहाँ सारे लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए जब एक बात और मिनिस्टर साहब के लिए बताना चाहूंगी कि इनका जब परिचय दिया तो एक बात वो नहीं बताए, बता उन्होंने नहीं बताई जो मैं बताना चाहूंगी कि भाई साहब ने अपने 50वीं शादी की वर्षगांठ पर अपनी पत्नी को जो तोहफा दिया वो नायाब है। उन्होंने एक बुक लिखी उनके ऊपर, एक सफर हम सफर के साथ, हम सबको इसे पढ़ना चाहिए। और विशेष रूप से यहाँ महिला तो मैं और ख्याति जी दो ही हैं, बाकी सब भाइयों से निवेदन करूंगी कि उसे जरूर पढ़ें, तो ये किचन की किचकिच खत्म हो जाएगी और रसोई रसायनशाला बनेगी। और अब जो बात कर रहे थे चाइना प्रोडक्ट के बॉयकॉट की, बात तो चल रही है, पर भाई साहब हमारा एक निवेदन है कि हमारे पब्लिक सेक्टर यूनिट्स या हेवी इंडस्ट्रीज कुछ ऐसे लेके आए हैं जो प्रोडक्ट स्पेशली जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स में, श्रीनिवास जी जैसे बता रहे थे इलेक्ट्रिकल्स या इलेक्ट्रॉनिक्स में, आज हम अगर मार्केट में जाते हैं तो आज भी मेरे ख्याल से मोर देन 95% मार्केट में जो अगर आप कंप्यूटर देखें या आप मोबाइल देखें तो चाइनीज प्रोडक्ट ही है। आप अगर ढूंढने जाएं अच्छी क्वालिटी का तो नहीं मिलेगा। तो क्या ऐसा बड़ी कंपनी जिसको शुरू करे और एमएसएमई को हैंड होल्डिंग करे कि उसकी एंसिलरी ये एमएसएमई कंपनीज बना सके, तो ऐसा अगर डायरेक्शन सरकार से आए और प्लस जो एक अच्छा काम किया है भारत सरकार ने कि पब्लिक सेक्टर यूनिट्स जो है वो एमएसएमई से उनको मैंडेटरी 15-20% लेना, मटेरियल जो लेना आपने किया है मैंडेटरी, वो बहुत अच्छा है एमएसएमई के लिए। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि एक लिस्ट जारी की जाए कि कौन कौन सी चीजें पीएसए को चाहिए, कौन कौन से प्रोडक्ट चाहिए? जैसे हमारे साथ हमारे फेडरेशन में मोर देन लगभग 4000 इंडस्ट्री जुड़ी हुई है, तो अगर एक लिस्ट ऐसी मिल जाए कि ये चीजें सरकारी जो यूनिट्स हैं पीएसयू उनको चाहिए, तो हम फ्लोट कर सकते हैं उनको। अदरवाइज क्या होता है कि कुछ लिमिटेड लोगों तक पता होता है कि उन्हें क्या चाहिए और उन्हीं को वो टेंडर्स मिलते हैं, आम जनता तक वो नहीं पहुंचते हैं। एक और आप जो कह रहे थे कि आफ्टर कोविड एक जो अवसर है हमें बदलने का, जो अपॉर्चुनिटीज में जो ये प्रॉब्लम को है, तो जैसा आपने बताया आयुष सेक्टर में काफी स्कोप है, आप काढ़े की बात कर रहे थे और एग्रीकल्चरल में भी काफी स्कोप है, तो मेरा निवेदन है कि SEZ के लिए जो सनसेट क्लोज मार्च 2020 तक का था और ये कोविड के बाद आयुष के प्रोडक्ट्स की काफी डिमांड आ रही है, हेवी डिमांड है बाहर से, क्योंकि जैसा आपने बताया कि सारी दुनिया आज इसको एंडोर्स कर रही है, तो क्या हम ये SEZ का जो काफी अच्छा रहेगा इंडस्ट्री के लिए और एक्सपोर्टर्स के लिए भी, और ट्रेडर्स के लिए आपने जो कहा कि ये स्कीम जो MSME के लिए आई 20% एनहेंस वाली, पर बैंक्स इसको ट्रेडर्स को नहीं दे रही है, तो इसके लिए वैसे तो कल आदरणीय गडकरी जी थे हमारे साथ इस पे वेबिनार पे, तो उन्होंने कहा कि चैंपियंस वेबसाइट पे आप इसको कंप्लेंट कर सकते हैं, तो इसके ऊपर भी अगर थोड़ा सा आप और इलाबोरेट कर सकें तो हमारे लिए ये अच्छा होगा। और आपने जो बहुत सरल शब्दों में बहुत अच्छी तरह से जो बेसिक बात बताई और बेसिक से हम आगे तक कैसे बढ़ सकते हैं, इसके लिए आपके आपको बहुत बहुत धन्यवाद पूरे फेडरेशन की तरफ से। सर हम और एक दो क्वेश्चंस ले सकते हैं? सर आप म्यूट पे हो। हाँ ले सकते हैं, कहती जी ले सकते हैं।
ओके ओके सो हरि गोविंद प्रसाद वुड लाइक टू आस्क क्वेश्चन. वो हमारे चेयरमैन है बैंकिंग कमिटी के. नमस्कार भाई साहब. राजस्थान की शान, राजस्थान की शान पगड़ी है. पगड़ी जो है पार्लियामेंट में दिखती है और वो विश्व को दिखती है. तो आपको प्रणाम है उसके लिए, राजस्थान की शान के लिए. और आपको और एक बधाई पार्लियामेंट्री अफेयर्स होने के साथ में राज्यसभा में जो आपने कई क्षेत्रों में जो जीत हासिल किए, जो नवंबर में पूर्णता की ओर बढ़ेगी वो भी एक अपने आप में है. ताकि आप जो कड़े निर्णय अभी फिजिकल चाइना के साथ ले सके हैं, वो शक्ति आपको वहां से ही मिलती है. और हमारी आशा है कि आपको राज्यसभा में भी वो शक्ति मिलेगी तो और अच्छे निर्णय आप कर सकेंगे. लेकिन एक चीज यहाँ पर मैं आपसे निवेदन करूंगा भाई साहब कि एमएसएमई ही हमारे क्षेत्र छाया में आपके उसमें रहती है जो हैवी इंडस्ट्रीज है. वो दो तीन चीजों में होती है, जो उसका वर्किंग कैपिटल है, ऑपरेशनल कॉस्ट है, या उसका इंटरेस्ट एक फैक्टरिंग कॉस्ट और वो उसका बैकबोन होता है. जो आपने लैंड लेबर लिबरल वगैरह की बात की वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सर. लेकिन आप अगर आप चाइना को देखेंगे तो फिजिकल के साथ साथ वर्चुअल सेक्टर्स में भी उन्होंने कई सेक्टर्स में अंदर के अंदर हमारे पकड़ बना ली है. जैसे कि स्टार्टअप है, हमारे पास में 100 करोड़ के ऊपर के 30 जो हमारे पास में स्टार्टअप है उसमें से 18 की फंडिंग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट उनके चाइना की है सर. डाटा के ऊपर में, मोबाइल के ऊपर में, सिक्योरिटी के ऊपर में, प्लेटफॉर्म्स के ऊपर में चाइना की पकड़ है. आप चाहे ई कॉमर्स देख लीजिए, सोशल मीडिया देख लीजिए, एंटरटेनमेंट देख लीजिए, या कोई भी ऐसा सेक्टर, चाहे वो स्विगी का हो, पॉलिसी बाजार का हो, पेटीएम का हो, या कोई भी हो. तो ये जो ईस्ट इंडिया की कंपनी की तरह ये हमारे अंदर डाटा को अगर वो कंट्रोल कर लेंगे, हम कितना भी उसको बाउंड्री पर, फिजिकल पर या प्रोडक्ट पे हम कोई कस्टम्स एक्साइज लगाकर उसको कंट्रोल करें, लेकिन ये अगर उनका डाटा के माध्यम से हमारा कंप्यूटर कंट्रोल हो, डाटा कंट्रोल हो, हमारा डाटा उनके पास में हो, उसकी सिक्योरिटी उनके हाथ में हो, प्लेटफॉर्म उनके हाथ में हो, और हम उनको जो व्यापारी वर्ग है, जो चीप हम उनसे इंपोर्ट करते हैं पूरा, उनको हम हमारा डाटा और सिक्योरिटी दे रहे हैं, तो गवर्नमेंट के सिक्योरिटी के लिए भी रिस्क है और हमारे लिए भी रिस्क है. ऐसे कई क्षेत्र हैं जिन्होंने बिग बास्केट है, पेटीएम है, स्नैपडील है, जोमेटो है, एजुकेशन के क्षेत्र में बाइजो है, ओला है, उबर है, स्विगी उड़ान है, ऐसे कई सेक्टर है जिनमें टेंसेंट का, अलीबाबा का, साउथ बैंक का डायरेक्ट इनडायरेक्ट उनका होल्डिंग चल रहा है. इस तरफ भी मैं चाहूंगा कि आप हेवी इंडस्ट्रीज के नाते, एमएसएमई के स्टार्टअप के तरफ में ये चीज ये क्यों हो रही है उसका एक छोटा सा मैं देखकर अपनी बात समाप्त करूंगा. क्योंकि ऐसे जो भी एमएसएमई स्टार्टअप होते हैं उनको हैंड होल्डिंग की जरूरत होती है, उनमें स्टार्टिंग में 2-3 साल 5 साल का लॉस होता है. तो कोई भी हमारी इंडियन कंपनीज, चाहे वो बिरला, टाटा या अंबानी क्यों ना हो, वो किसी ने भी हाथ पकड़ने का साहस नहीं दिखाया. उस वजह से हम लोगों को वो चाइनीज या हांगकांग बेस्ड या इनडायरेक्ट चाइनीज कंट्रोल कंपनीज के तरफ हमको देखना पड़ता है, वो हैंड होल्डिंग के लिए और कॉस्टिंग के लिए. तो ये दोनों हमारे लिए ऐसी चीजें हैं सर जो आपका ध्यान चाहूंगा. आप जरूर इस तरफ देखेंगे कि वो हमारे टेक्नोलॉजी जो है वो खास है सर. इन सभी बातों के साथ धन्यवाद सर. We have a last question. Mr. Premchand Kankaria, would you like, who is the chairman of our taxation committee, he would like to ask one question. Mantri ji, bhai sahab, gano gano, Ram Ram. Ram Ram, Ram Ram, Ram Premchand ji. Aap badaiyo, aap Hyderabad platform mein padariya. Ji ji. Ek chota sa question, nivedan hai. Basically, what we find is that why we are lacking as China or in any case European country, that we lack the skill. So the skill development has to be done on a fast, very, very fast footing. Our students are going to USA. The Chinese are equally there in the USA, but they come and then work in the manufacturing sector. They are very precise, very, very skilled, and they could do mass production with very precision. That is the only difference which we find it here in India. Our labor workers are not very skilled and not, there is no, I mean, they are not provided the training for that. So what is required is that we should provide highly skilled institutions which can provide them the skill so that they work in the factories and in the ground floor. That is my suggestion, sir. Namaskar. Thank you, sir. Sir, all the questions. Yeah. Thank you. देखिए ये भगवती जी ने एक बात कही एक सफर हम सफर के साथ. मैं सभी को कहना चाहता हूँ कि
ये जो अपने घर की जो पत्नियां होती है ना, इसका बड़ा रोल होता है जी। हम क्या हमारी पत्नी को क्रेडिट देते ही नहीं, उसको ऐसा लगता है कि जैसे मैं तो काम तो करती हूँ, लेकिन सफल जब होते हैं, कोई बिजनेस में सफल हो गए, जैसे मैं मंत्री बन गया केंद्र सरकार का, तो हम क्रेडिट देते हैं कि हमारी मेहनत से हम बने। कभी कभी मैं आदमियों को देखता हूं, वो तो भगवान को ही क्रेडिट नहीं देते, माँ बाप को क्रेडिट नहीं देते। मैंने इस किताब में ये कोशिश की है कि पत्नी को क्रेडिट कम देते हैं, लेकिन मैंने कहा मैं तो यहां तक पहुंचा हूं तो मेरा सारा क्रेडिट पत्नी को ही जाता है। इसलिए ये किताब है एक सफर हम सफर के साथ। आप भी लिखने की कोशिश करना, देखना आप बहुत मेरे तरह मंत्री बन जाओगे, आप लिखो तो सही एक बार। इसलिए वो ये इसकी भी बड़ी कहानी है, उसमें आपको मैं किताब भेजूंगा दो चार लोगों को, ख्याति जी आपको तो भेजूंगा ही भेजूंगा। थैंक यू सर। हाँ, और दूसरा जो विषय आया, मैं हरिप्रसाद जी के विषय से मैं टेकअप करता हूँ। पहले ये जो डाटा मैनेजमेंट का विषय है हरिप्रसाद जी, देखिए आपके दोनों इशू बहुत इंपॉर्टेंट है, हैंड होल्डिंग वाला इशू भी इम्पोर्टेंट है, डाटा मैनेजमेंट इशू भी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके लिए हमने एक एक्ट बनाया, तो अभी हमारी पार्लियामेंट की जो ज्वाइंट कमेटी है उसके पास ये अभी अंडर कंसिडरेशन है, और जो आपके विचार हैं उसके अनुरूप ही उसमें निर्णय होने वाले हैं, आप चिंता मत करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया डाटा मैनेजमेंट, ये ठीक होते ही बहुत सी चीजें ठीक हो जाएगी। इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू यू हैव रेज्ड, दिस डाटा मैनेजमेंट। इतने डाटा होने के बाद वी डोंट हैव ए प्रॉपर मैनेजमेंट, और उसके बाद हैंड होल्डिंग के लिए प्रॉब्लम आती है, कोई कहीं जाता है कोई कहीं जाता है। तो इसको हम चेक कर रहे हैं, और इसको इस हमारी जो अभी रिपोर्ट जो ज्वाइंट कमेटी के पास है उसमें काफी सभी दलों के मेंबर हैं और उसमें डिस्कशन चल रहा है। आपकी विषय जो आज हमारी वेबिनार हुई है उसके आधार मान करके मैं वहां भी कुछ अपनी बात कहूंगा। थैंक यू हरिप्रसाद जी। हमारे जो प्रेमचंद जी कांकरिया जी ने जो बात रखी कि हमारे यहाँ की जो लेबर है वो स्किल्ड इतनी नहीं है जितनी चाइना या और देशों की, ये बात इसमें दम भी है, लेकिन हम इंडिया के लोग हाथ के हुनर वाले लोग हैं। हुनर कमजोर क्यों हुआ, इस पे निश्चित रूप से जाएंगे। स्किलिंग को कैसे इंप्रूव करें, आप लोगों से पूछ करके सुझाव लेकर के, कोई मेल भेजना तो मेल भेजिए, इसमें जितने सजेशन है आप दीजिए, स्किलिंग को तो इम्प्रूव करना ही करना है। अभी आपका कोविड के कारण जो लेबर चले गए उनको कुछ लोग कहते हैं वापस बुलाओ, तो कई वापस नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब कुछ गैप था। ये सब चीजें अपने को ठीक करना पड़ेगा इस चीजों को, तो आपने भी अच्छा सुझाव कांकरिया जी रखा। और भगवती जी आप थोड़ा एमएसएमई सेक्टर को हम और क्या दे सकते हैं, ये जो पीएसयू वाली लिस्ट है ना ये हम तैयार कर रहे हैं, ये भी आपका सुझाव ठीक है कि पीएसयू क्या क्या खरीदते हैं, लोगों को पता रहना चाहिए। ये जो जैम पोर्टल है हमारा, अब जैम पोर्टल के थ्रू खरीदारी तो करने लग गए लोग, लेकिन क्या क्या खरीद रहे हो। लेकिन एक काम भगवती जी हमने बहुत अच्छा किया है, ये आत्मनिर्भर भारत अभियान में किया है, क्या आपकी जानकारी के लिए, कि 200 करोड़ रुपए तक का कोई टेंडर है तो उसमें विदेशी कंपनी अब डिसअलाउ है। नहीं तो पहले जैसे मेरे यहाँ भैल है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल, अब उसको 5 करोड़ का भी सामान खरीदना होता था तो वो ग्लोबल टेंडर खरीदती, तो ग्लोबल टेंडर में चाइना वाले आ जाते थे और इंडिया वाले रह जाते थे और 5 करोड़ का सामान वो दे जाते थे। तो अब हमने इसमें आत्मनिर्भर भारत अभियान में कंडीशन डाल दी कि 200 करोड़ रुपए तक का टेंडर होगा उसमें विदेशी कंपनी अलाउ ही नहीं है, दे कैनॉट पार्टिसिपेट। ये बहुत बड़ा डिसीजन है भाई इंडिया के जो मैन्युफैक्चरर उनके लिए, इट्स ए वेरी गुड डिसीजन। तो ये इस दिशा में हम आगे बढ़े हैं। और गरिमल्या ने जो बात करी, गरिमल्या जी ने जो टैक्स हॉलीडे उसकी, उसको भी हम सजेशन में ले रहे हैं। एक विषय जो आया जो ये कैपिटल गुड्स का है, भास्कर रेड्डी साहब ने रखा, ये भी इस विषय में भी बहुत दम है, हम इसका अध्ययन कर रहे हैं। हमारा एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर बना हुआ है, उसमें कैपिटल गुड्स क्यों चाइना से ज्यादा आ रहे हैं इस विषय का अध्ययन कर रहे हैं। आपके पास भी कोई सुझाव हो तो जरूर भेजना, मैं फोन पे भी भास्कर रेड्डी साहब आपसे कुछ चीजें डिटेल में ले लूंगा। और ये जॉइंट वेंचर ऑन टेलीकॉम जो राव साहब ने विषय रखा, ये भी अपना आप में अच्छा विषय है। और ये भी हमारे, जैसे मैंने कहा ना, 7 तो ग्रुप बने हुए हैं मिनिस्टर्स के, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स जो इसी दिशा में काम कर रहे हैं, तो सबके पास सब्जेक्ट है। और ये सारे सब्जेक्ट आज जो मेरे पास आए हैं मैं अलग अलग उस ग्रुप में भिजवा दूंगा। और जो इनानी साहब कह रहे थे
कि एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए इंजीनियरिंग सेक्टर में वो तो हमने डी लाइसेंसिस कर दिया, बाकी कैसे करोगे बाकी चीजों के लिए, ठीक है ये विषय मैंने नोट किया। मैं चाह रहा था कि अगर आप मेल मुझे कर सको तो मुझे मेल करना, इसमें ये एफडीआई को अट्रैक्ट करना एक अलग विषय है और एफडीआई को अट्रैक्ट कहाँ करना है कहाँ नहीं करना है ये दूसरा विषय है। एसईजेड का पूछा था सर मैं, एसईजेड में तो एसईजेड तो बहुत सफल प्रोग्राम है नहीं ना, इसके एसईजेड की जो हमारी पार्लियामेंट की कमेटी है उसकी रिकमेंडेशन तो कुछ और है। तो हैवी इंडस्ट्री के लिए एसईजेड कोई अलग से बने, ये हम सोच रहे हैं पोर्ट के आसपास कि पोर्ट के आसपास कोई अलग से एसईजेड बन जाए, तो जो साउथ एशियन कंपनीज जो चाइना छोड़ना चाह रही है या उसका मूड बन रहा है तो पोर्ट के आसपास बन जाए तो वो जल्दी अपना सेटअप स्थापित कर सकता है, ये काम हम करने की सोच रहे हैं। ठीक है, और ये तो चेक बाउंस वाला है, इसमें हम आपके कंसर्न जो है वो ध्यान रखेंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे। और मुझे लगता है सभी विषय करीब करीब आ गए हैं और मैं आज के इस बहुत शानदार वेबिनार के लिए सुरणा जी आपको धन्यवाद, और सुरेश जैन साहब ने आप सबसे मेरे को मिलवा दिया, और मेरी पत्नी की किताब एक सफर हम सफर के साथ उसकी भी चर्चा हो गई, ये इसके लिए भी आपको सबको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू साहब, थैंक यू। Sir, before we end, I would request Mr. Achyut Rao, the president of FAPCCI, to kindly propose the vote of thanks. I'm happy to propose the vote of thanks on this occasion. Thank you, Sri Arjun Ram Meghwal Ji, Honorable Minister of State for AV Industries, Public Enterprise and Parliamentary Affairs, for sparing your valuable time and addressing our members of both Federation of Telangana Chamber of Commerce and Federation of Andhra Pradesh Chamber of Commerce. You have thrown the light on the various initiatives taken by the government and Atmanirbhar Bharat. On behalf of the industry, I want to thank the government for announcing the stimulus package of 20 lakh crore and Atmanirbhar Bharat Abhiyan, our self-reliant Indian mission to fight COVID-19. This is the largest package announced by in the world. We have talent and we must monetize our capacity to create the value. FTCCI and FAPCCI would be happy to make all its efforts in making this a reality. We also thank our past president, Sri Narinder Surana, for the support in organizing this meeting. And also thank everybody everybody participating and making it a success. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. Sabko. Thank you, bhai sir. Bahut bahut dhanyawad. Ram Ram, bhai sir. Jai Ram Ji ki. Thank you. Jai Ram Ji ki, sir. Jai Ram Ji ki. Thank you. Kya tezi acha sanchalan kiya aapne? Sorry, sir. Acha sanchalan kiya aapne. थैंक यू सर, हम आपको लेटर भेजेंगे सर, सारे जो इश्यूज डिस्कस हुए उसके बारे में। लेटर भेज देना, थैंक यू। श्योर। एनीवे थैंक यू ऑल, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू मुकेश, इफ यू आर अराउंड। मुकेश ओके, फ्रॉम हिज ऑफिस, ही इज लॉक्ड इन। या इज ही देयर स्टिल? Thank you, everyone. Thank you, Mukesh. हम आपको लेटर भेजेंगे जो इश्यूज डिस्कस हुए वो। Okay, all right. Thank you. I have shared the video on Facebook profile of Honorable Minister. I have asked my office also to share that. I was seeing that. A lot of people were there online, live video. Yes. Thank you. Thank you, Narendra Surana Ji. Thank you. All right. Thanks. Thank you.